असल मैं यू टी फैमिली का हाल चाल उम्मीद है, है कि आप सब ठीक होंगे अल्लाह के करम शुक्र के साथ मैं भी ठीक हूँ आज हम आपको संगाड़ा बनाने की रेसिपी देने लगे हैं ये बहुत इजी और जल्दी तैयार हो जाती है इंशाल्लाह शाला ये बहुत ऑथेंटिक रेसिपी होगी इसके लिए हमने एक किलो संगाड़े लिए हैं जिसको हमने अच्छी तरह से धो लिया है इसको धोने का ये फ़ायदा होता है कि ये छपड़ों में और गंदे पानी में होते हैं इसीलिए आपने इसे खुले पानी में अच्छी तरह से धो लेना है धोने के बाद आप इसे एक पतीली में ऐड कर देंगे हमने इसमें बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है इसमें हमने एक कप पानी का ऐड करना है जो हमने चाय पीने के लिए इस्तेमाल होते हैं ये देख लें ये वाला कप हमने इसमें पानी का ऐड कर दिया है इसको अब हम थोड़ी देर ढक कर पकाएँगे इसको हम एक पौने की मदद से या कपड़े की मदद से आपने इसे अच्छी तरह से गिला करके इसके ऊपर संगाड़ों के ऊपर दे देना है ये स्टीम में ही पक जाएंगे आपने इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना क्योंकि पानी से ये होगा कि ये चिपचिपे से तैयार होते हैं इसके ऊपर हम ढक्कन दे देंगे और इसे पाँच से सात मिनट ऐसे ही पकने देंगे पाँच से सात मिनट के बाद हम देख लेते हैं देखें माशाल्लाह से हमारे ढक्कन के ऊपर अच्छी तरह से ये देखें पानी आ चुका है इसका मतलब ये हमारे संगाड़े अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं अब ढक्कन को उठा लेंगे और अपने संगाड़ों को देख लेते हैं इसके ऊपर हमने जो पोना दिया ऐसे इसे भी हटा लेंगे देखे माशाला से क्या प्यारी लुक आ चुकी है बहुत सारे लोग इसमें एक ब्लैक कलर ऐड करते हैं मुझे नहीं समझ आती कि वो ब्लैक कलर क्यों ऐड करते हैं उससे बर्तन भी काले हो जाते हैं और हमारे सिंगाड़े भी बहुत ज़्यादा काले हो जाते हैं और हम हाथ भी जब छीलते हैं तो हमारे हाथ भी इससे ब्लैक हो जाते हैं देखिए माशाला से आपने ऐसे ही संगाड़े तैयार कर लेने हैं एक सिंगाड़े का पीस ले लेते हैं आपको चेक करके दिखा देते हैं ये देखें आपको आपकी आंखों के सामने छील कर दिखाते हैं कि हमारे सिंगाड़े कितने अच्छे रेडी हो चुके हैं माशाल्लाह से अगर आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगते हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें लाइक करें बेल आइकोन को भी ऑन कर लें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे देखें माशाल्लाह से कितने प्यारे हमारे सिंगाड़े अंदर से गल चुके हैं देखें माशाल्लाह से क्या प्यारा संगाड़ा तैयार हुआ है बहुत मज़ेदार तैयार हुआ है अगर आपको अपनी पसंद की कोई रे, भी रेसिपी चाहिए हो तो हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट कु, किया करें इंशाल्लाह मैं आपकी रेसिपी आपको ज़रूर पहुँचाऊँगा ऐसे ही हम थोड़े से सिंगाड़े छील कर सर्व कर सकते हैं एक नई रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए आपका कुकिंग फैसल के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा एक नई रेसिपी के साथ तब तक कर लिए अल्लाह हाफिज़ अल्लाह आपको खुश रखे अल्लाह